वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। सो आज आप देख रहे हैं मास्टर हर्षित व्लॉग्स। सो गाइस, आज मैं करने वाला हूँ माइक, ये जो गले पे लगाते हैं, जो वीडियो बनाते हैं ना, जब ज़्यादा आवाज़ आती है, उस वाले माइक की अनबॉक्सिंग। तो चलो गाइस करते हैं। क्या अंतर देखो गाइस, ये है, इसको हम पहले खोल लेते हैं। इसका आप देख सकते हो, ऐसा डब्बे में पैक हुआ आता है ये देख सकते हो गाइस आप, ये देखो, ये भी देखो। अब हम इसको खोलते हैं। चलो खोलते हैं। एक हाथ में कैमरा, एक हाथ में अनबॉक्सिंग। तो गाइस, देखना चाहते हो माइक की अनबॉक्सिंग? तो ये दिखाते हैं। 1 2 3। ये देखो गाइस, ये है माइक। जैसा है आप भी मंगा सकते हो। ये जिस पे फ़ोन वोन आते हैं उस दुकान पे मिल सकता है ये माइक। देख सकते हो। इस माइक को हम अभी यहाँ रख देते हैं। अब दूसरा माइक अब दूसरा वो निकालते हैं जो फ़ोन में ऐसे घुसोड़ दो, जैसे चार्जर घुसोता है चार्जिंग के लिए, और फिर कनेक्ट कर दो। और ये है, ये पता नहीं क्या है, मुझे नहीं पता भाई। इसको साइड में रख देते हैं, पत्ते को निकालते हैं, तो वहाँ रख देते हैं। ये पर्ची है, पर्ची के सिवा ये देखते हैं ज़रा। पक्का जॉइंट करने की होगी, उसको लगाते कैसे, देखा भाई, पता था। ये देखो गाइस, ये देखो, देखो गाइस, ये देखो। ये इसमें तैयार तो नहीं, ये जो ये चीज़ है ना, कहाँ है ये वाली को फ़ोन के अंदर लगाते हैं और फिर वो कनेक्ट हो जाता है। ये माइक है, इसमें से बोलो, फ़ोन में वीडियो बनाओगे जब आवाज़ आएगी। चलो गाइस, इसको रख देते हैं साइड में, इसको भी। अब हम आपको दिखाते हैं को इसका चार्जर है, तो चार्जर है ऐसा। और ये किसको चार्ज करता है गाइस? इस माइक को। ऐसा डब्बा है ये। अब मैं आपको इन दोनों को ये कैसे काम करता है और इसकी आवाज़ कैसे आती है, बढ़िया आती है, कैसी आती है, को दिखाते हैं। गाइस, मैंने लगा तो लिया है, इसकी आवाज़ आपको बढ़िया ही आ रही होगी। और ये जो मैंने सामान इसको खोला है, इसको दोबारा से वो पैक कर देते हैं इसमें डब्बे में। चलो गाइस कर देते हैं। तो पहले चार्जर को इसमें रख देते हैं, डब्बे को हम रखते हैं ऐसे। गाइस, पंखा चल रहा है ना, इसलिए हवा से गिर रहा है। कैसे बोल रहे हैं? हाँ, अच्छा, बस पापा बुलाए। पैक कर देते हैं। इसको पैक कर दिया। अब इस डब्बे को लगा देते हैं। इस डब्बे का ये तो निकल ही गया। हाँ, क्या सीन है। इस डब्बे को कैसे लगाते हैं? ये भी लग गया, ये भी लग चुका है। अब इस पेपर को ये जहाँ बैठा है वहीं पे कुछ छोड़ देते हैं इसको भी। अब इस चार्जर को भी यहीं रख देते हैं। ये यहाँ था ना, इसकी जगह है यहीं।
चाहिए है, ये भी रख दिया है। और एक केबल है तो हमने यहाँ रख दिया है। अब इसको हम रख देते हैं ऐसे करके, डब्बे के अंदर हम इसको रख देते हैं। देख सकते हो, वो यार रखा नहीं जाता ना गाइस, तो बड़ा गुस्सा आते हुए रख दिया हमने। और ये इसकी आवाज है, आपको कैसी आवाज आ रही मैं देखूंगा वीडियो में, जो वीडियो है उसको मैं देखूंगा। सो बस इतना है। ये माइक पापा पर कल रात को लाए थे, मुझे पता नहीं था, मैं सो रहा था ना, तो आज मुझे पता चला, तो आज इसकी मैंने अनबॉक्सिंग की। मैंने कहीं तो कहीं दिखाता हूँ, इसलिए मैंने ये देख सकते हो, इसका नाम वाम सब पढ़ सकते हो, ये सीधा होगा आपको है ना, उल्टा कर सकते हो। और माइक को आप ऐसी टी शर्ट में या फिर कैसी भी टी शर्ट में यहाँ ये चिमटी मिलेगी, इसको आप अटका सकते हो यहाँ। ठीक है गाइस, आज के लिए इतना है। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, बाय।